अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूँ ज़ैन और आप देख रहे हो ज़ैन वीडियो, जहाँ आपको मिलता है कुछ नया कुछ ख़ास। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम अपने बाइक को सर्विस करवाएंगे। मैं खुद उसको सर्विस करवाऊंगा, तो आप सबको दिखाता हूँ। दोस्तों, तो मेरे पास ये पाइप है और ये एक ये है और दो ये है। तो इसके साथ हम अपने बाइक को सर्विस करवाएंगे, तो आप सबको दिखाते हैं। तो दोस्तों, मैंने बाइक को सर्विस करवा दिया, अच्छे तरीके से साफ हो गया। लेकिन इसमें थोड़ा सा अभी एक और काम रहता है। ठीक है, तो आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, अभी इस बाइक के टायर साफ करवाएंगे, तो आप सबको दिखाते हैं। दोस्तों, तो इसका तो एक टायर हो गया, अभी दूसरा टायर भी करवाते हैं।
तो दोस्तों ये वाला टायर भी हो गया, तो फिनिश हो गया, तो हमारा बाइक साफ हो गया। तो अभी बस इसको ख़त्म करते, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप सबको हमारा ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अगर अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलेंगे अगले व्लॉग में, अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।